वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। तो फ्रेंड्स, साइन एसपी का एक और वीडियो लेके आ चुका हूँ। तो इस वीडियो में मैं आपको बोलूँगा कि मतलब थंबनेल देख के एंड टाइटल देख के आपको पता चल ही चुका होगा, लेकिन फिर भी बोल देता हूँ। देखिए, गाड़ी 2-3 साल हो जाने के बाद या फिर कुछ टाइम चलने के बाद अगर आप मतलब ऑफ रोडिंग ज़्यादा करते हो तो वाइजर जो रहता है गाड़ी के सामने वो थोड़ा सा हिलने लगता है, ठीक है। तो उसका सॉल्यूशन क्या करना है, साइन एसपी में स्पेशली मैं बोल रहा हूँ। सब बाइक के लिए भी मतलब हर बाइक में आप ये टेक्निक यूज़ कर सकते हो, ये काम में आपको आ जाएगा एंड ईजी भी है। तो देख लीजिए वीडियो पूरा। एंड अगर आप इंस्टाग्राम पे मेरे को फॉलो नहीं करते तो फॉलो कर लीजिए, मेरे साथ डायरेक्ट बात भी कर सकते हो उधर। ओके, तो अगर वीडियो में आप नए हो तो सब्सक्राइब कर लेना, वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करना, नहीं अच्छा लगा तो डिसलाइक कर देना। ओके फ्रेंड्स, चलिए शुरू करते हैं। देखिए, ये है प्रॉब्लम कि ये वाइजर जो है हिलता है, ठीक है। आप देख सकते हो, मतलब इधर जो चाबी एंड इसके साइड में जो ब्लैक कलर का बूस्ट वगैरह लगा है, तो ये आप शोरूम में जाओगे तो शायद आपको मिलेगा नहीं, ठीक है। और मिल भी जाता है तो आप रिप्लेस करवा लेना, तो इससे आपको प्रॉब्लम ज़्यादा टाइम के लिए सॉल्व नहीं होगा, फिर से प्रॉब्लम आ जाएगा, फिर से आपको चेंज करना पड़ेगा। तो देखिए, वो एक इसका सॉल्यूशन, मतलब इसका अगर सॉल्यूशन आप निकाल लेते हो तो मतलब हो जाएगा प्रॉब्लम सॉल्व। लेकिन उसके साथ भी गाड़ी का जो वाइज़र है इसको खोलने के बाद आपको सामने इधर चारों बोल्ट लगा रहता है, ठीक है। इधर इस साइड में दो एंड इस साइड में दो, जो सस्पेंशन के साथ अटैच है उसमें जो बूस्ट वगैरह रहता है, रबर बूस्ट, उसको आपको चेंज कर लेना है, ठीक है। तो प्रॉब्लम आपको सॉल्व हो जाएगा। तो अगर ये टेक्निक अप्लाई करने के बाद भी आपका प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होता है तो आप वो करवा लेना, ठीक है। तो इसके लिए हम लोगों को क्या करना पड़ेगा, एक आप रबर या फिर ट्यूब को काट के भी लगा सकते हो, या फिर कोई भी मतलब हार्ड प्लास्टिक, सॉफ्ट प्लास्टिक आप यूज़ कर सकते हो, जैसे पेपर टाइप्स, जो मतलब डायरेक्टली पेपर यूज़ मत करना क्योंकि भीग जाएगा तो आपका ख़राब हो जाएगा, फिर से प्रॉब्लम आ जाएगा। तो इसके लिए आपको चाहिए एक एमआरई पेपर आप यूज़ कर सकते हो, पतला वाला ऐसा, ठीक है। एंड इसके साथ एक फेविक्विक चाहिए एंड ये चाहिए ये। ओके, तो इसको पहले आपको काटना पड़ेगा। जैसे कैसे काटिएगा, इसका जितना डाया है मतलब ऐसे गोल सरफेस में देने के लिए, ठीक है, ऐसे गोल देने के लिए उतना ही काटना है, ज़्यादा हाइट तक नहीं काटना है। फ्रेंड्स, आपको ऐसा कुछ पीस काट लेना है एंड इसको इधर ऐसे डालना है कि इसके अंदर। ओके, अगर देख लीजिए, इसको ऐसे आपको डालना है बुश के बाहर साइड से, ये जो लगा है रबर बुश उसके बाहर साइड से डालना है ऐसे। देख सकते हो ये जो इधर थोड़ा सा गैप बन चुका है, मैं रबर को हटा दिया हूँ तो वो रबर हो चुका है ख़राब। लेकिन अगर ज़्यादा ख़राब हो जाए तो ये देखिएगा रबर पूरा घिस के ऐसे ही हो जाएगा। तो रबर को मैं थोड़ा सा निकाल दिया हूँ, तो आप देख सकते हो इधर आपको डालना है इसको ऐसे, इसको आप ऐसे डालेंगे पूरा गोल करके तो हो जाएगा आपका काम, ठीक है। या तो आप ट्यूब को भी काट के लगा सकते हो। इसमें हेडलाइट भी खोल चुका हूँ, ठीक है, तो आपको दिखा देता हूँ। देखिए, ये जो दोनों नट है आप देख सकते हो, ये दोनों एंड ये दोनों को प्रॉपरली आपको टाइट मारना है, ठीक है। तब भी अगर प्रॉब्लम करे तो आपको उसमें काम करना है। फ्रेंड्स, आप देख सकते हो यही है वो मतलब बुश जो प्रोटेक्ट करता है मतलब वाइज़र को हिलने से, ठीक है। एंड इसको अगर आप निकाल मतलब ख़राब हो जाएगा तो ये चाबी भी आपका हिलने लगेगा। तो फ्रेंड्स, इसको आपको लगाना है, या अगर इसमें प्रॉब्लम होता है तो इसमें आप ट्यूब लगा के ग्लू लगा सकते हो। लेकिन मेरा ये वाला लगभग अभी तक सही है, तो इसको मैं वापस से फिटिंग कर दूंगा। आप लोगों को दिखाने के लिए ही मैं खोला था, ठीक है। इसको लगाने के लिए आपको जस्ट इधर अंदर से प्रेस करना पड़ेगा तो हो जाएगा। फ्रेंड्स, आप देख सकते हो मैं वापस इस बुश को कर लिया हूँ फिटिंग, क्योंकि इस मेरे गाड़ी में लगभग ये सही है, क्योंकि इसमें ज़्यादा सेकिंग वगैरह नहीं हो रहा है। अगर ज़्यादा सेकिंग वगैरह हो या फिर घिस जाए लवट तो आप क्या करना है मैं आपको बोल चुका हूँ। तो फ्रेंड्स, इसका हेडलाइट चेंजिंग का वीडियो एंड पैसेंजर लाइट चेंजिंग का वीडियो भी आ जाएगा जल्दी ही। फ्रेंड्स, थैंक्स फॉर वाचिंग, सब्सक्राइब मैकेनिकल बाय चॉइस को फॉर मोर अपडेट्स। लिव योर लाइफ, लिव योर ड्रीम। मिलते हैं नेक्स्ट किसी वीडियो में। मेरे को पता है कि बहुत जन कमेंट करके बोलेंगे कि भाई आपने तो कुछ दिखा ही नहीं। भाई ये इन्फॉर्मेटिव वीडियो है, आपको हेल्प हुआ है शायद, मतलब मेरे को लगता है अंदर से। तो आप कोशिश करके देखो, डेफिनेटली ये प्रॉब्लम आपका सॉल्व आउट हो जाएगा। एंड अगर नहीं होता है तो मेरे को इनबॉक्स में मैसेज करो या फिर कमेंट करो या फिर इंस्टाग्राम पे आओ, मेरे साथ बात कर लो, तो मैं आपको सॉल्यूशन दे दूँगा, मतलब थियोरेटिकली बोल के। एंड बहुत सारा साइन का अपडेट्स वगैरह आएगा लाइटिंग से रिलेटेड। डेफिनेटली सब्सक्राइब करके रखना फ्रेंड्स। थैंक्स फॉर वॉचिंग, मिलते हैं नेक्स्ट किसी वीडियो में। लिव योर लाइफ, लिव योर ड्रीम, बाय।